आइंस्टाइन से किसी ने पूछा कि आप इतने गरीब घर में पैदा होकर इतने कामयाब और अमीर कैसे बन गए। आइंस्टाइन मुस्कुराते हुए बोले, ये मेरे माइंडसेट का कमाल है। आपकी लाइफ आपके माइंडसेट पर डिपेंड करती है। सिर्फ अपने माइंडसेट को ठीक करने के लिए 5 बातें मैं रोज बोलता हूं अपने दिमाग को हर सुबह, और वो 5 बातें तुम भी सुन लो। पहला, मैं जो सोच सकता हूं वो मैं कर सकता हूं। दूसरा, मैं सबसे बेहतर हूं।